बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू शीज़ कुकिंग कॉर्नर। तो क्या हाल है आप सबके, कैसे हैं सब। तो जी 6 सेब के छिलके जो हैं वो आपने फेंकने नहीं हैं। ये आपको मौसमी असरात से बचाते हैं और 5 बीमारियाँ नज़ला ज़ुकाम खांसी और बुखार में आप इसको कहवा बना के पिएँ या चाय बना के इसकी पिएँ तो बहुत ही मुफीद है और बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है। आपने फुल वॉच करना है, रेसिपी को आपने एंड तक देखना है। बिस्मिल्लाह करते हैं। तो जी सबसे पहले हम पॉट ले लेते हैं, उसमें हम डालेंगे 2 बड़े वाले मग। ये देखें अब बड़ा मग है, 2 मग हम पानी के डालेंगे और फिर हम इसको जो है चूल्हे पे गर्म होने के लिए रख देंगे। जैसे ही इसमें बॉयल आएगा तो फिर जी हम 2 जो हैं सेब के छिलके जो हैं मैंने बारीक छील लिए। इसके बहुत ही फ़ायदे हैं, टॉनिक का काम करते हैं और आपके जॉइंट पेन में, पट्ठों में, जॉइंट्स में, घुटनों में दर्द है तो उसमें, और वज़न भी कम करते हैं। ठीक है, अगर लगातार 1 हफ़्ता आप इसका जो है कहवा या चाय बना के पिएँगे ना तो बहुत ही मुफीद हैं और हज़ार फ़ायदे हैं इसके, और मौसमी असरात से भी आपको बचाते हैं। तो इसको जो है हमने अब बिल्कुल भी ज़ाया नहीं करना और छिलके भी आप जो है अब उसका कहवा या चाय बना के पिएँगे। तो ये हम गर्म पानी में डाल देंगे और इसमें डालेंगे 1 टीस्पून सौंफ का डालना है। अच्छे से आपने इसको साफ़ कर लेना है। आपको पता है ये गले में और खांसी में बहुत ही मुफीद होती है। और 2 जो है ग्रीन वाली जो इलायची होती है, सब्ज़ इलायची, वो डालेंगे हम इसके अंदर। आपको पता है ये पेट के लिए भी बहुत अच्छी होती है और गले के लिए भी बहुत अच्छी होती है। 2 लौंग डालेंगे और ये भी दर्द में और टॉन्सिल्स में आपको आराम पहुंचाते हैं। तो ये लंबी वाली काली मिर्च होती है मसाले में, कबाब वगैरह में डालते हैं, इसको पिपली कहते हैं। तो ईज़िली आपको ग्रोसरी स्टोर से मिल जाएगी या पंसार स्टोर से। तो ये भी जो है गले के लिए बहुत मुफीद है, खांसी में आराम पहुंचाती है। और 2 इंच का टुकड़ा हम दालचीनी का डालेंगे तो बहुत फ़ायदा देगी आपको खांसी में, और पुरानी से पुराना जो बुखार है, खांसी, नज़ला ज़ुकाम में बहुत ही मुफीद है या अगर आप कहवा बना के पीते हैं। ठीक है जी, जब बॉयल आने लगे तो ये चीज़ें आपने शामिल कर देनी है और 5 से 6 मिनट के बाद ना पकते हुए हल्की आंच पे जब हो जाएंगे तो ये 1 टेबलस्पून हमने खसखस ली। इसको अच्छे से आपने धो के छलनी में डाल लेना है क्योंकि इसमें काफ़ी मिट्टी वगैरह होती है। तो ये छलनी में हम डाल के इसमें डाल देंगे जब 5 से 6 मिनट पकते हुए हो जाएंगे, और इस तरह से आपने इसको बीट करना है। ठीक है, और हल्की आंच पे आपने इसको ना 2 से 3 मिनट खसखस डाल के पकाना है। तो फिर तकरीबन पूरा कहवा जो है हल्की आंच पे पकते हुए 8 से 10 मिनट हो चुके हैं तकरीबन इसको। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इस तरह से थोड़ा सा बीट करेंगे ताकि सारा चीज़ों का अरोमा जो है वो पानी में आ जाए। तो जी अब बस हम इसको कप्स में निकाल लेंगे। तो ये बड़ा वाला मग डाला था मैंने और तकरीबन 1 मग जो है वो पक के रह गया था। तो 2 कपों में मैं डाल लूँगी इसको, और आपने फुल वॉच करना है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि इसमें मैं 2 और चीज़ें ऐड करूँगी। तो जी ये आपने इसमें सूंठ डालेंगे हम, ये आपके जॉइंट पेन के लिए बहुत ही अच्छी 2 चुटकी हम डालेंगे इसके अंदर। और मीठे के लिए मैं इसमें शक्कर डाल रही हूँ, आप शहद डाल सकते हैं और मिश्री भी डाल सकते हैं। जो शुगर पेशेंट है तो वो इसको एज़ इट इज़ ही लें, इसमें कोई भी मीठा जो है वो शामिल ना करें। और जो है ब्लड प्रेशर मरीज़ भी इसको ले सकते हैं, इससे बहुत जल्दी वज़न भी कम होता है। और जो मौसमी असरात हैं, जब मौसम चेंज हो रहा होता है, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बुखार वग़ैरह होता है तो उससे में भी काफ़ी जो है फ़ाका होता है। तो लगातार आपने 1 हफ़्ता इसको जो है पीना है बना के। तो बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो लाल सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कीजिएगा, साथ में बेल आइकन ऑल पर प्रेस कीजिएगा। इससे ये होगा कि सबसे पहले मेरी रेसिपीज़ आपको मिल जाएंगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।